देख के नहीं खेल सकते क्या? मेरी कैंडी गिरा दी। सॉरी अंकल, गलती हो गई। वैसे भी उसमें कैंडी थोड़ा सा बचा हुआ था। सॉरी बोलने से ये कैंडी वापस नहीं आएगा, मुझे ऐसी कैंडी चाहिए। ओके अंकल, मैं इससे अच्छी दूंगा आपको। ओए बच्चे, मेरी कैंडी तो देके जा। वाओ, बहुत ही टेस्टी है। अंकल ये लो आपका कैंडी। वाओ, बहुत ही टेस्टी है। ये पूरा डब्बा मुझे दे दे अब। कोई भी बनाए, अब ये डब्बा मेरा है, समझी?